વડોદરામાં ઈદે મિલાદ નિમિત્તે શહેરના અનેક વિસ્તારોમાંથી પરંપરાગત જુલુસો ભવ્યતા સાથે નીકળ્યા હતા ખાસ કરીને ફતેપુરા વિસ્તારથી નીકળેલા જુલુસમાં મોટી સંખ્યામાં મુસ્લિમ સમાજના લોકો જોડાયા હતા આ જુલુસમાં સામાજિક અગ્રણીઓએ પણ ખાસ હાજરી આપી હતી ઠેર ઠેર જુલુસનું સ્વાગત ફુલહાર અને નારાય તકબીડથી કરવામાં આવ્યું હતું શહેરના રસ્તાઓ ધાર્મિક ઉત્સાહથી ઝડપડી ઉઠ્યા હતા ભાઈચારા શાંતિ અને પ્રેમનો સંદેશ આપતી આ ઉજવણીએ કોમી એકલાસનો માહોલ પણ સર્જ્યો હતો आज इद मीलादी ख़ुशी का दिन है और आज के दिन हमारे पैगंबर साहब इस तीन तहत आज के रोज हर मुसलमान दुनिया के मुसलमान ये पाक दिन में इबादत और ज़ूर किसान में जुलूस निकालते हैं और ख़ुशी का इजहार करते हैं कि मैं मेरे मुसलमान भाइयों से दुआ करता हूं कि हर साल इस तरह से जुलूस निकालते रहे और की किसान को बढ़ाते रहे इसके साथ साथ मैं ये भी मैसेज देने जाऊंगा कि हमारे बच्चों को एजुकेशन दिलवाए और जो बच्चा ना पढ़ सकता हो जिसकी पढ़ने की ताकत नहीं है तो सब मंडल मिलके सब उस बच्चे की पढ़ाने की कोशिश करें यही सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है ये बात बच्चों को पढ़ाने की बात हर कौम के लिए है और हर कौम को इलम की जरूरत है और आगे बढ़े ये मेरी दुआ है दुआ कल विसर्जन है गणेश जी का और बड़ोदरा वासियों से मेरी यही कहना है कि हम हर साल सालों से ये गणेश जी के त्यौहार मनाते आए हैं खुशी से मनाते आए हैं और हर साल इस तरह खुशी से मनाते रहे और एक दूसरे से भाईचारा करके हर त्यौहार मनाते रहे क्योंकि हिंदुस्तान के जितने भी त्यौहार है और ख़ास करके बड़ौदा के अंदर जितने भी त्यौहार होते वो त्यौहार कोई एक कॉम के ना होना चाहिए उस एक त्यौहार भले एक कौम का हो लेकिन उसको मनाए हर कौम मेरा यह मैसेज है